काट दिया। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने इसकी साउंड सुन ली होगी और आपको ये पता भी लग गया होगा कि इसके अंदर क्या साउंड है। तो दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हर एरिया में कोई ना कोई 2-4 बंदे ऐसे आपको मिलते होंगे जो कस्टमर होते हैं कि वो सनकी होते हैं या बहुत ज़्यादा वहम करते हैं। तो जैसे कि ये बंदा, तो इसने क्या किया, इस बाइक को पहले 2-4 मैकेनिक को दिखाया और सभी ने जो क्या किया, इसके अंदर टाइमिंग चैन की साउंड बताई और दूसरी इसका हेड का काम प्लस इसके साथ होगा। तो सभी मिस्त्रियों का देखिए जो काम करने का तरीका होता है वो अलग अलग होता है। तो ये बंदा मेरे पास आ गया, तो इसने मेरे को कहा कि इसके अंदर कुछ साउंड है तो क्या काम होगा। तो मैंने तो इसको क्लियर बता दिया कि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ टाइमिंग चैन डलेगी। तो उसने मेरे को बोला अगर आपने इसके अंदर टाइमिंग चैन डाल दी और तब भी आवाज़ पूरी तरह से साफ नहीं हुई तो क्या होगा। तो मैंने उसको ये कहा कि आप इसके अंदर क्या करवाना चाहते हैं। तो उसने बोला कि मैंने तो सिर्फ इसकी आवाज़ बिल्कुल साफ़ चाहिए। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं सिर्फ इसके अंदर टाइमिंग चैन ही डालूंगा और कुछ नहीं। तो देखिए कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो अपने तरीके से काम करवाते हैं और कुछ मिस्त्री के विश्वास पर काम कराते हैं। तो भाई मुझे तो पता है कि इसके अंदर सिर्फ टाइमिंग चैन की ही बहुत ज़्यादा साउंड है। तो अगर ये बाइक देखिए बिना ऑयल के चल जाती है तो आपको पता है कि इनके सिर्फ थोड़े बहुत वाल ही कटते हैं, बहुत कम, और जो इनके कैम रोकर होते हैं वो बैरिंग वाले होते हैं। तो इनमें इतनी जल्दी हेड की कोई साउंड नहीं आती। तो गाइस आपने क्या करना है, देखिए सबसे पहले आपने इसकी टॉप प्लेट को खोल लेना है और जो इसका मैग्नेट कवर होता है इसको भी आपने खोल लेना है। इसके बाद जो देखिए आपके पास अगर ये मैग्नेट रोकने का पुलर होता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी है तो मैं आपको इसका शॉर्टकट तरीका बताता हूँ। देखिए यहाँ पर जो ये ट्रिगर लगा होता है मैग्नेट का, तो आपने एक छोटी रेती लेनी है या आपके पास कोई छोटा कुछ ऐसा पार्ट होगा जो इस मैग्नेट को रोक सकता है। तो आपने क्या करना है, ये ऊपर लगाया, इसको ऊपर से सपोर्ट दिया और जो 17 mm का ये नट होता है इसको रोड गोटी से आपने इसके बाद इसको खोल लेना है। इसके बाद आपने क्या करना है, जो आपके पास स्पेशल स्टार सिटी का एक मैग्नेट को ओपन करने का पुलर होता है वो लेना है और वो लगाकर इसके मैग्नेट को आपने बाहर निकाल लेना है। इसके बाद आपने बड़ी गरारी को और जो सेल्फ वाली छोटी गरारी होती है उसको भी बाहर निकाल लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक मैं पॉइंट बता दूँ, देखिए जब भी आप किसी बाइक की टाइमिंग चैन को ओपन करते हैं फर्स्ट टाइम, तो आप उसका एक बार टाइमिंग जरूर चेक कर लें। कई बार बंदे कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि इसका टाइम किस तरीके से होगा। तो देखिए सबसे पहले जो है मेरे क्रैंक को टॉप पे कर लेना है और उसके बाद आपने देख लेना है कि कहाँ पर इसका टाइमिंग होता है। तो ये इसमें एक सबसे बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। तो आपने जो है इसके बाद इसको ओपन कर लेना है, जो इसके अंदर ये 8 mm के छोटे बोल्ट होते हैं और जो टाइमिंग चैन का टेंशनर एडजस्टर होता है इसको भी आपने लूज कर लेना है, क्योंकि जो हमें ऊपर की ये टाइमिंग गरारी होती है इसको भी बाहर निकालने में आसानी हो जाए। इसके बाद आपने क्या करना है, एक 17 mm का पाना लेना है और जो ये टाइमिंग चैन निकालने के लिए कई बार क्या होता है यहाँ पर ये फंस जाती है और अक्सर आपने देखा होगा जो इसकी ये राइट साइड वाली ये गाइड होती है ये अक्सर टूटी हुई आपको देखने को जरूर कहीं ना कहीं किसी न किसी बाइक में जरूर मिली होगी। तो आपने क्या करना है, इसको देखिए राइट साइड में घुमा लेना है जिससे ये टाइमिंग चैन आसानी से यहाँ से निकल जाए और क्रैंक को वापस टॉप पे कर देना है। तो इस प्रकार से जो है इस टाइमिंग चैन को हम निकाल सकते हैं जिससे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम भी ना हो और ये जो गाइड होती है ये भी ना टूटे। इसके बाद आप देख सकते हैं ये इसकी स्पेशल टाइमिंग चैन होती है जिसकी लिस्ट है 231 रुपये और इसके ऊपर लिखा है स्टार सिटी प्लस। तो ये इसकी एक स्पेशल टाइमिंग चैन होती है दोस्तों, बिल्कुल TVS की जो जेन्युइन टाइमिंग चैन है। तो पहले दोस्तों आप लोग मेरे को बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि जो स्टार सिटी प्लस होती है उसके अंदर टाइमिंग चैन किस प्रकार से डालें और जो इसका टाइमिंग होता है वो हम कैसे करें। तो फाइनली दोस्तों वो दिन आज आ चुका है कि मैं आज आपको बता रहा हूँ कि इसके अंदर किस प्रकार से हम टाइमिंग चैन डाल सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से हम स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर टाइमिंग चैन डालते हैं और उसका टाइमिंग करते हैं। दोस्तों वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और नॉलेजफुल वाला भी, तो प्लीज़ अपना एक लाइक अभी से इस वीडियो को जरूर देना और गाइस अगर चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और दोस्तों इस चैनल के साथ आप मेरे प्लीज़ दूसरे चैनल पर भी एक नज़र डाल देना जिसका नाम है बिंदर कौशल व्लॉग्स। तो उस पर भी मैं कुछ ना कुछ वीडियो डालता रहता हूँ और उस चैनल का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, प्लीज़ आप उसको भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस सबसे पहले आपने इसकी टाइमिंग चैन को ऊपर से नीचे डाल देना है और जो नीचे ये गरारी होती है इसमें इसको अच्छे से फंसा ले और जो इसकी क्रैंक पोजीशन होती है वो पहले ही आप टॉप पर कर लें। इसके बाद जो ऊपर टाइमिंग गरारी होती है आपने इसको इस तरीके से पकड़ना है कि जो इसके ऊपर ये डॉट लगा होता है टाइमिंग का, तो आप जो है इसका जो ऊपर ये कट लगा होता है चैम्बर में, तो आपने जो है इसको इसी तरीके से इसके सामने कर देना है जिससे आपको टाइमिंग करने में कोई प्रॉब्लम न हो।
तो आप देख सकते हैं जो इसकी टाइमिंग गरारी है वो एकदम से एक्यूरेट इस पॉइंट के सामने आ गई और जो हमारी क्रैंक पोजीशन है वो बिल्कुल टॉप पर हमने पहले ही कर ली थी। तो इस प्रकार से देखिए जो हमारी टाइमिंग गरारी है वो पहले ही तरीके से इसके टाइमिंग पर आ गई। अगर टाइमिंग करते वक्त एक दो पॉइंट आगे पीछे हो जाए तो उसको आप पिन पेंचिस की मदद से आगे पीछे करके इस टाइमिंग को बिल्कुल सही कर सकते हैं। आप जो है इसको बिना मैग्नेट के भी इसके टाइमिंग को कर सकते हैं, लेकिन फिर भी देखिए मैं आपको ये कन्फ्यूजन में नहीं डालूंगा कि आप जो है बिना मैग्नेट के इसका टाइमिंग करें। तो मैं इसके अंदर ये मैग्नेट डाल देता हूं और जो यहाँ पर ये कट लगा होता है चैम्बर में, एक देखिए आपको लाइन देख सकते हैं, और जो ये टी होता है इसके आगे जो आप एक ये लाइन देख सकते हैं। तो इन दोनों को हमने आमने सामने कर लिया और ऊपर जो दो ये डॉट हैं, एक ऊपर चैम्बर में और एक ये टाइमिंग गरारी में, तो ये बिल्कुल आमने सामने आ चुके हैं। तो इस प्रकार से जो है हमें इसका टाइमिंग ये बिल्कुल एक्यूरेट कर सकते हैं। याद रखिए जब भी आप किसी बाइक का टाइमिंग करते हैं तो आपकी क्रैंक टॉप पोजीशन पर होनी चाहिए और जो आपकी केम शाफ्ट होती है वो न्यूट्रल होनी चाहिए। इसके बाद आप टाइमिंग कर सकते हैं। और जो इसका टाइमिंग चैन का एडजस्टर होता है, टेंशनर होता है, उसको छोड़ दें तो आप देख सकते हैं जो इसकी टाइमिंग चैन होती है ये अपने आप ही अपनी जगह बना लेगी। तो इस प्रकार जो है हम इसकी टाइमिंग को कर सकते हैं। इसके बाद जो यहाँ पर ये पत्ती लगी होती है और इसके अंदर ये पिन लगी होती है वो भी आपने डाल देनी है। पत्ती लगाकर इसके 8 mm को बोल्ट को टाइट कर देना है और जो पत्ती में ये लॉक होता है इनको भी आपने लगा देना है, जिससे यहाँ पर जो 8 mm के बोल्ट होते हैं ये यहाँ से लूज न हो। दोस्तों अभी वीडियो में कुछ नॉलेज और बाकी है, कभी आप जल्दबाजी में वीडियो को देखें और बीच में स्किप करके आगे चलते बने। तो आपने क्या करना है, जो ये बड़ी गरारी होती है इसको डाल देना है और जो इसकी ये छोटी गरारी होती है इसको भी आपने डाल देना है, जो इसके बाहर ये बुश लगा होता है। ठीक है, ये आप इस प्रकार से डाल सकते हैं। दोस्तों आप देखिए जो इसका मैग्नेट होता है इसके अंदर ये छोटे छोटे रोलर होते हैं, ये कई बार गिर जाते हैं। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर इनके चारों तरफ थोड़ा बहुत ग्रीस लगा देना है, जिससे कई बार क्या होता है जब हम मैग्नेट को अंदर डालते हैं तो इनकी जो पत्तियां होती हैं वो लूज पड़ जाती हैं, जो इनके अंदर स्प्रिंग होते हैं, तो कई बार रोलर बार बार गिरने लगते हैं। तो आपने यहाँ पर जो है ग्रीस का थोड़ा इस्तेमाल कर लेना है और जिससे यहाँ पर जब हम इसकी फिटिंग करें ये यहाँ पर से न गिरे। याद रखिए आपने यहाँ पर सिर्फ थोड़ा ही ग्रीस लगाना है, ना कि बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये जो ग्रीस है मैं इसलिए लगा रहा हूँ जिससे यहाँ पर ये रोलर न गिरे और ये पत्तियाँ कई बार उखड़ जाती हैं, जिससे आपको भी बाद में कोई प्रॉब्लम न हो। तो इस प्रकार आपने इसके अंदर ग्रीस लगा दिया और ये मैग्नेट इसके अंदर डाल दिया। याद रखिए जब आप इसके अंदर ये मैग्नेट डालते हैं तो आपने इसको एक दो बार आगे पीछे घुमा लेना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिससे जो है ये अपनी जगह पर बैठ जाए और जो इसका ये पीछे गरारी होती है एक बार इसको आप जो चेक कर लें। देखिए ये इस तरफ से बिल्कुल फ्री है और दूसरी तरफ घुमाने पर जो गरारी होती है वो इसके साथ चलती है। तो कहने का मतलब ये यहाँ से बिल्कुल सही तरीके से फिट हो गया। इसके बाद आपने जो 17 नंबर का नट होता है उसको फिट करना है, लगा देना है, और जो आपके पास पुलर होता है मैग्नेट को रोकने का वो लगा देना है। अगर नहीं है तो आपने जैसे कि मैंने इस वीडियो में दिखाया तो इस प्रकार से आपने इसको रोक के दोबारा इस नट को टाइट कर देना है। इसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इतनी फिटिंग करने के बाद देखिए दोस्तों आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, जो इसका ये टेंशनर होता है यहाँ पर ये रबड़ दी गई है और कुछ मैकेनिक भाई जल्दबाजी में इस रबड़ को नहीं लगाते, तो इससे एक तो यहाँ पर देखिए फिस फिस की आवाज़ आने लगती है कि जैसे कोई पाइप यहाँ से लीक कर रहा हो, और दूसरा अगर ये हम नहीं लगाते हैं तो यहाँ से ऑयल का रिसाव होने लगता है। तो कई बार दूसरा बंदा चक्कर पड़ जाता है कि ये जो इसका हेड सिलेंडर का पैकिंग होता है कई बार यहाँ से ये रिसाव मारने लगता है, तो दूसरा बंदा तो कन्फ्यूजन में हो ही जाता है कि यहाँ से जो है सिलेंडर का पैकिंग लीकेज करने लग चुका है, और जिसके चलते वो दोबारा इस हेड सिलेंडर को ओपन कर देता है और वो कस्टमर का नुकसान कर देता है। तो ऐसे में दोस्तों आपने इसको जरूर याद रखना है, ये यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। और ये ऑयल लीकेज वाली कन्फ्यूजन कब होती है, जब यहाँ पर आपने इससे पहले पुराना मॉडल देखा होगा जिसका सेल्फ ऊपर लगा होता है, तो वहाँ पर देखिए ये जो टेंशनर होता है इसके पीछे जो रबड़ लगी होती है वो दिखाई नहीं देती, जिसके चलते बंदा चक्कर में पड़ जाता है कि इसका जो है सिलेंडर का पैकिंग रिसाव करने लग चुका है। तो आपने दोस्तों उसको जरूर याद रखना है। इसके बाद आपने इसके फेस को साफ करके यहाँ पर आप बॉन्ड लगा भी सकते हैं या नहीं भी लगा सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तो इसके बाद आपने इसको इस तरफ से फिट कर देना है और जो ऊपर टॉप प्लेट होती है उसको भी आपने फिट कर देना है। और भाई लगभग इसकी फाइनल फिटिंग हो चुकी है, और जो इसका ये सॉफ्ट वाला लॉक होता है इसको भी आपने लगा देना है, और जो इसका ऑयल होता है वो भी आपने डाल देना है। अगर कम होता है तो गाइस आप इसके अंदर साफ ऑयल डालकर उसको पूरा कर दें। इसके बाद जो इसकी टैबलेट होती है उसको जरूर आपने चेक करना है, क्योंकि अगर वो थोड़ी बहुत लूज हो जाती है तो आप उनको सही से एडजस्ट करें और उसके बाद ही बाइक को स्टार्ट करें। तो चलिए दोस्तों अब हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं।
तो गाइस देखा आपने, मैंने जो है इसके अंदर टाइमिंग चैन डालकर इसकी साउंड बिल्कुल बंद कर दी। तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको इसकी पहली साउंड सुनाई और बाद में भी इसकी साउंड सुनाई। तो देखिए गाइस, मैं देखिए दिन भर मेहनत भी करता हूं और आपके लिए रात के 12 बजे तक ये वीडियो तैयार करके आपको उसमें नॉलेज भी देता रहता हूं। क्योंकि देखिए दिन में तो हम सिर्फ उसकी शूटिंग करते हैं, वीडियो की रिकॉर्डिंग करते हैं, और देखिए जो हमें रोड पर जो है बहुत ज्यादा साउंड रहता है ट्रैफिक के चलते, जिसके चलते हम वहां पर पूरी तरह से वीडियो सही तरीके से नहीं बना पाते। तो इसलिए दोस्तों हम उसको शूट करके रात को रिकॉर्डिंग उसमें करते हैं। तो आप देख सकते हैं जो इस अब टाइम हो चुका है वो 23:44 हो गया है, यानी कर 11:15 हो चुके हैं रात के। और मैं आपके लिए रात के 12 बजे तक दोस्तों ये वीडियो तैयार करता हूं और आपके लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर उसमें जानकारी देता रहता हूं। तो प्लीज अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, इसमें कुछ नॉलेज मिलती है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर देना। तो गाइस देखिए, स्टार सिटी की तो आवाज हमने बंद कर दी, और ये जो कस्टमर है ये भी हमारा अब पक्का का कस्टमर बन चुका है। तो इस प्रकार से हम दोस्तों सफाई से काम करते हैं और किसी भी बाइक की साउंड को दोस्तों बंद कर सकते हैं। तो गाइस हम जो है इसी तरह से मेहनत करते हैं और करते ही रहेंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों देखिए इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। तो प्लीज अभी से इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और दोस्तों जो मेरा दूसरा चैनल है बिंद्र कौशल व्लॉग्स, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, प्लीज एक नजर आप उस पर भी डाल देना, उसको भी सब्सक्राइब कर देना, तो आपकी बहुत मेहरबानी होगी। तो गाइस मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।